السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسادة الأتقياء وسيد المرسلين خاتم النبيين وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين. اما بعد، قال الله تبارك وتعالى: ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم. اس وقت میں ایک عنوان تجویز ہوا تھا اور جدید قومی تعلیمی پالیسی کی روشنی میں ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، بالخصوص مکاتب اسلامیہ کے قیام، اس کی ترویج اور اس کی اشاعت سے متعلق. اور ایسی بات سامنے آئی تھی کہ اس میں ائمہ مدارس، ائمہ مساجد اور مساجد کمیٹی کے ذمہ دار حضرات اور مدارس کے نظماء یا صدور و متولیان وغیرہ ہوں، اور ان کے سامنے یہ بات طے پائی تھی، لیکن زیادہ تر خدام دین ہیں جو امامت کرتے ہیں یا مدرسوں میں پڑھاتے ہوں گے آپ حضرات. کچھ حضرات اس میں مدارس کے ذمہ دار بھی ہوں گے، مدرسہ چلاتے ہوں گے. بہرحال جو موضوع کے مخاطب ہیں وہ موجود نہیں، اور ویسے تو سرسری طور پر یہ بات اس میں بہت سارے ہمارے تلامذہ بھی ہیں، بار بار سن چکے ہیں، بار بار سامنے آ چکی ہے بات، سرسری طور پر سبھی کے علم میں ہے کہ یہ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم ملت کے دین ایمان کے تحفظ کے لیے اپنی ذمہ داریوں کو پوری ذمہ داری کے ساتھ ادا کریں. یعنی ہمیشہ سے ہی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کو بحیثیت عالم دین، حافظ قرآن، خادم دین ہونے کے، مؤذن ہوں، امام ہوں، حافظ ہوں، کسی مدرسے میں پڑھاتے ہوں یا ماشاءاللہ بہت قابل اور لائق و فائق عالم دین ہوں، سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ اپنے اپنے محاذوں پر اور اپنی اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرتے ہوئے عامہ مسلمین کی فکر بھی کریں. کہ اصل تو یہ امت ہے، یہ امت نہیں ہے تو ہمارے بڑے بڑے مناسب کس کام کے واسطے ہیں؟ سب کا تعلق امت سے ہے، تو اس امت کی خاطر عوامی خدمت کی ذمہ داری کو ہر خادم دین اور عالم دین محسوس کرے اور اس ذمہ داری کو ادا کرے. عوام کی خدمت ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ عوام کی خدمت سماجی اعتبار سے ہوتی ہے، معاشی اعتبار سے ہوتی ہے، وہ کرنے والے لوگ بہت ہیں اور وہ جن کو اللہ نے اس کا اہل بنایا ہے وہ کر رہے ہیں لوگ. ہم لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ہم لوگ ملت کی دینی خدمات انجام دے سکتے ہیں. ایمان کا تحفظ کیسے کیا جائے، عورتوں میں بھی مردوں میں بھی. ملت تو مردوں کا نام نہیں ہے، ملت میں عورتیں بھی داخل ہیں، مرد بھی داخل ہیں، بڑے بھی داخل ہیں، چھوٹے بھی داخل ہیں. جو کلمہ گو ہیں ان سب کے دین کا تحفظ، ایمان کا تحفظ ہماری اپنی خصوصی ذمہ داریوں کے بعد یہ بھی ہے. مثال کے طور پہ مدرسے میں تحفیظ کا کام کر رہے ہیں، بچوں کو حافظ بنا رہے ہیں، یا شعبہ عالمیت میں کتب پڑھانے کا کام کرتے ہیں،
छोटी किताबें या बड़ी बड़ी किताबें सही पढ़ाते हो, इसी तरीके से काजी हो, इमामत करते हो, खिताबत करते हो, ये सब खुसूसी काम है, ये भी करना है और इन महाजों को खाली नहीं छोड़ना है, इस पर भी हमको कायम रहना है और ये काम भी करने हैं। लेकिन इस इन कामों की मसरूफियत की वजह से आम मुसलमानों के दीन ईमान से हम बेफिक्र हो जाए और ये समझे कि ये हमारी जिम्मेदारी में नहीं है या हम इसके लिए अल्लाह के यहाँ मसूल नहीं है, ये गलत फहमी है। इसी वजह से ख़ास तौर से हमारे उलमाए किराम को, अइम्मा इज़ाम को, मुदर्रिसीन को, मुअल्लिमीन को, खतीबों को, अच्छे अच्छे मुकर्ररीन और मुसन्निफीन हो, ये सब दीन के महाज हैं, इन सब महाजों पे हमें काम करना है। लेकिन ये सब किस लिए किया जाता है? ताकि ये मिल्लत बेईमान न हो, मुल्हिद न हो, जिंदीक न हो, गुमराह न हो, फिस्क व फुजूर में मुब्तला न हो। इसी उम्मत के लिए करना है, खिताबत भी उम्मत के लिए करना है, इमामत भी उम्मत ही की करना है, पढ़ाना का काम भी उम्मत ही के लिए करना है। तो जिस उम्मत के लिए हम इन बड़ी बड़ी जिम्मेदारियों को अदा कर रहे हैं और इसके बावजूद हमारा उनसे राबता न होने की वजह से वो उम्मत गुमराह हो रही हो, तो फिर हमारे इन खुसूसी मनसबों का फायदा क्या है? खुसूसी मनसबों का फायदा क्या है अगर उम्मत फिर भी गुमराह हो रही हो? इसलिए तमाम उलमाए किराम का अवाम से राबता बहुत जरूरी है। अवाम से राबते के बगैर हम अपनी खास जगहों पर अपना काम करके मुतमईन हो जाएं और हमारे मदरसे के सामने, हमारी मस्जिद के सामने, हमारे घर के अड़ोस पड़ोस में लोग मुल्हिद हो रहे हों, गुमराह हो रहे हों, मुर्तद हो रहे हों और हम समझे कि वो हमारी जिम्मेदारी नहीं है कि वो क्या हो रहे हैं, तो ये बहुत ही नामाकूल बात होगी और ये सोच बिल्कुल सही नहीं। हमें अल्लाह ने आलिम बनाया इसलिए है कि हम नबी की तरह अपनी उम्मत के लिए घुलें खपें, इसी के लिए अल्लाह ने बनाया है। जब अल उलमा वरसतुल अंबिया कहा गया कि उलमा अंबिया के वारिस हैं, तो विरासत में क्या चीज हमको मिली है? दीनार और दिरहम तो नहीं छोड़ते नबी, नबी उम्मत का गम छोड़ के गए, वही हमारी मीरास है, हमारे नबी से हमको मिली है उनकी उम्मत का दर्द, उनकी उम्मत का गम। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन नमाज पढ़ाई, सही बुखारी में रिवायत है, आप उलमा पढ़ चुके हैं, और सलाम फेरते ही बड़ी उजलत के साथ अपने घर चले गए। तो ऐसा मामूल नहीं था, इसलिए जो मुसल्ली थे उन मुसल्लियों को बहुत फिक्र हुई कि क्या बात पेश आ गई, कोई खास मामला होगा या कोई हादसा होगा या कोई खास हुक्म नाजिल हुआ होगा, क्या है? कुछ नहीं मालूम। ऐसा नबी अचानक उठ के तो नहीं जाते थे, अचानक चले गए, सलाम फेरते ही सलाम फेरा और फौरन घर में चले गए। तो कोई भी नहीं उठा फिक्र की वजह से, सब बैठे रहे मस्जिद में। फिर हुजूर अलैहि सलाम थोड़ी देर में वापस मस्जिद में आए, देखा सब बैठे हुए, तो आपने फरमाया गालिबन आप लोग किसी तश्वीश की वजह से यहाँ पर बैठ गए। उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, खिलाफ मामूल इस जल्दी से आपके जाने में तश्वीश हुई और हम इसी के मुंतजिर हैं कि क्या बात है मालूम हो जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कोई तश्वीश की बात नहीं, कोई खास बात नहीं, मुझे नमाज के दौरान ये याद आया कि मेरे घर में चांदी का एक डला पड़ा हुआ है जो मैं खैरात नहीं कर सका था, तो नमाज में याद आया तो मैं सलाम फेरते ही गया और वो खैरात कर दिया। मौत का तो कोई भरोसा नहीं, अगर मरने से पहले, मरने के बाद भी वो बाकी रह जाए और अल्लाह उससे मुआखजा करे तो मैं क्या जवाब दूंगा, इसलिए फौरी जाके खैरात करके आ गया। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उम्मत की जिम्मेदारियों का ये एहसास था, इतना एहसास आपको था। और सही बुखारी में ही है कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमाज पढ़ाने के लिए जा रहे थे
जब आप अपने घर से आए और मेहराब की तरफ जा रहे, दरमियान में एक शख्स मिल गए और उन्होंने आपको रोक लिया और कुछ बात की, इकामत हो चुकी थी, इसके बाद आप उससे बात कर रहे थे। आपको याद होगा जब आपने पढ़ा होगा कि इमाम बुखारी ने उन्वान ही ये कायम किया है कि क्या इमाम इकामत के बाद भी किसी से बात कर सकता है, ये उन्वान कायम किया। बात की, बात क्या की, वो बेचारे ने अपनी हाजत, अपनी परेशानी, अपनी तंगदस्ती का आपके सामने इजहार किया। आपने उसकी पूरी विपता सुनी और उसको इत्मीनान दिलाया कि फिक्र करेंगे आपकी मुश्किल मुसीबत के लिए, कोई फिक्र करेंगे, इत्मीनान दिलाकर नमाज पढ़ाई। हालांकि इकामत हो चुकी थी, फिर भी अल्लाह के बंदों की जरूरत के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम रुके और रुक कर इसके। और ये भी आपने पढ़ा होगा कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो सबसे पहले असर के बाद दो नफलें पढ़ी थी घर में जा करके, वो क्यों पढ़ी थी? असर के बाद तो आपने खुद मना किया है नफिल पढ़ने से, लेकिन आप पढ़ते थे, आपकी खुसूसियत थी, आप पढ़ते थे, घर में पढ़ते थे। लेकिन पहली दफे जो आपने पढ़ी थी अपने ही हुक्म के खिलाफ, अपने मामूल के खिलाफ, वो किस बुनियाद पे पढ़ी थी? हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब माल आया था गनीमत का और वो तकसीम करना था गुरबा में, गुरबा जमा हो गए थे, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से ये फरमाया कि ये कौन सी नमाज आपने पढ़ी है असर के बाद? तो फरमाया, मैं आज जोहर की नमाज पढ़ा के लोगों में माल तकसीम करने बैठ गया था, उतने में असर का वक्त हो गया, मैं जोहर की बाद की सुन्नतें पढ़ नहीं पाया था, तो अब पढ़ा हूं मैं उसको। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दो सुन्नतें जोहर के बाद की इस मुहिम में और इस फिक्र में छूट गई कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुरबा को माल तकसीम कर रहे थे, उनको दे रहे थे। अब अल्लाह को ये पसंद आ गई, शारही ने हदीस कहते हैं महबूब ने एक अमल किया, अल्लाह को अच्छा लगा, अल्लाह ने उनके लिए उसको मशरू कर दिया, तो वो असर के बाद दो रकत पढ़ा करते थे घर में हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम। लेकिन उम्मत के लिए मसला वही है कि असर के बाद नफिल नमाज नहीं पढ़ सकते। लेकिन पहली दफे हुजूर अलैहिस्सलाम ने किस मसरूफियत में नमाज हुजूर की छूट गई सुन्नतें, तो इससे हम अंदाजा कर सकते हैं कि उम्मत के लिए सब कुछ है और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अवाम उम्मत की फिक्र थी। जैसे आप अपनी जिम्मेदारियों को अदा कर रहे थे, आपका असल मनसब क्या था? युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम यतलु अलैहिम आयातिही, दोनों जगह कुरान में यही तीन मनासिब बताए गए। कुरान जो उन पर नाजिल हुआ वो दूसरों तक पहुंचा देना तिलावत करके, और कुलूब का तस्किया कुफ्र शिर्क से लेकर के हर बुराई से करना, और फिर इसके साथ साथ किताब व हिकमत की तालीम, कुरान हदीस की तशरी तबीन, ये काम हुजूर अलैहिस्सलाम के काम थे, ये तो असल काम थे हुजूर अलैहिस्सलाम। लेकिन इन कामों के करके हुजूर अलैहिस्सलाम ने उम्मत की फिक्र शख्सी तौर पर की या नहीं की? तो सारी जिंदगी यही करते रहे हुजूर अलैहिस्सलाम, ये चार काम करके खामोश नहीं बैठ गए। अब हम लोग भी यही करते हैं, तालीम किताब हिकमत करते हैं, कोई इसमें मसरूफ है, कोई इसमें मसरूफ है, कोई तिलावत कुरान तदरीस कुरान में मसरूफ है, कोई तशरीह कुरान में मसरूफ है। तो ये तो मनासिब नबी के हैं, ये तो हम कर ही रहे हैं, क्या इसके अलावा भी कुछ करते थे नबी? हमें वो देखना है। तो हाँ करते थे, बाकी पूरी जिंदगी, इसमें तो बहुत थोड़ा टाइम लगता था, बाकी पूरी जिंदगी हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस उम्मत की सलाह व फलाह और उनकी दुनियावी और उखरवी बहबूद के लिए अपना टाइम सर्फ करते थे, अपने आप को लगाते थे। उनकी दुनियावी बहबूद भी हुजूर अलैहिस्सलाम अपनी जिम्मेदारी समझते थे, उनकी उखरवी बहबूद तो बहरहाल थी ही आपके जिम्मे, दुनियावी फिक्रें भी हुजूर अलैहिस्सलाम को थी। किसी का निकाह करवा रहे हैं, किसी के मसाइल को हल फरमा रहे हैं, किसी का कर्ज अदा करवा रहे हैं, किसी का झगड़ा टूट चुका रहे हैं, ये सब था ना। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उनवान कायम किया
इमाम को चाहिए कि साथियों को लेकर झगड़ा चुकाने के लिए जाए। ये उन्वान कायम किया और फिर वाकया औस व खजरज की लड़ाई का और हुजूर अलैहिस्सलाम का चंद साथियों के साथ जाकर उनको जंग से और लड़ाई से बचाने की कोशिश करने का उसमें जिक्र फरमाया। हम लोगों के जिम्मे ये सब काम है, मैं ये अर्ज करना चाह रहा हूं, ये सब काम है। और जब जिस काम का तकाजा हो इस उम्मत की बहबूदी के एतबार से आपको करना है। अब ये नहीं कि ये काम मेरा थोड़ा ही है भाई, ये काम मेरा थोड़ा ही है। अगर आप नबी के वारिस हैं तो सब काम आपके हैं, जो जो नबी करते थे वो सब आपके काम है। फिर विरासत किस चीज के लिए है? सिर्फ सनद और टाइटल के लिए वारिस तो नहीं बनी हो, विरासत इसी के लिए है। वो गम वो दर्द जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने मुबारक में इस उम्मत का था, उसकी फिक्र हमको हो और हमारे दिल में हो। और जब ये होगा तो जो हालात सामने होंगे उसके मुताबिक आदमी मेहनत करेगा। इन तंसुरु दीन अल्लाही अंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह के दीन की नुसरत करो तो अल्लाह तुम्हारी नुसरत करेगा। मुफस्सिरीन ने अल्लाह की मदद की तो कोई जरूरत है नहीं, अल्लाह मदद का मोहताज भी नहीं, हम बंदे क्या खाक अल्लाह की मदद करेंगे, हम खुद अल्लाह के मोहताज हैं हर पल हर लम्हा, तो फिर अल्लाह की मदद का क्या मतलब है? तो कहते वहां पर दीन महजूफ है, इबादल्लाह महजूफ है। अल्लाह के बंदों की मदद करोगे, अल्लाह के दीन की नुसरत करोगे, अल्लाह के नबी की नुसरत करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी नुसरत करेगा और मदद करेगा। तो नुसरत क्या है? उनके दीन ईमान का तहफ्फुज करना। सबसे बड़ी चीज जो बचाने और महफूज रखने की है वो दीन है, ईमान है। अगर ये नहीं तो कुछ भी नहीं। ईमान है तो छोटा सा छोटा अमल मोतबर हो जाएगा अल्लाह ताला के यहां, और कोई अमल नहीं है तो भी मगफिरत हो सकती है अगर ईमान सलामत है तो। मौत के वक्त ईमान सलामत है तो बगैर किसी एक अमल के भी बख्शिश हो सकती है, मगफिरत हो सकती है। और अगर ईमान मारज़े खतर में हो और जिंदगी भर ताआत और नेकियां और ईसार और कुर्बानियां और क्या क्या लेके जाए तो एक भी कबूल नहीं होगा, सब जहन्नम में जाएगा, वो भी जहन्नम में जाएगा। तो असल चीज ईमान है ना, तो सबसे ज्यादा फिक्र उम्मत के सिलसिले में उलमा को, हुफ्फाज को, खुद्दाम दीन को जो करने की है वो है उनके ईमान की हिफाजत की फिक्र। ईमान सलामत है तो सब कुछ सलामत है, और ईमान खतरे में है तो फिर सब कुछ खतरे में है। तो कैसे करेंगे हम? इस वक्त पूरी पूरी कोशिश हो रही है, पूरी पूरे आप अपना शहर देख लें, अपने शहर में कितने मुसलमान हैं जो ईमान को जानते हैं, कितने मुसलमान हैं कि उन्हें यह मालूम हो कि ईमान है क्या? कितनी औरतें हैं? बस इसलिए कि मुसलमानों के फर्द खानदान हैं इसलिए मुसलमान हैं, इसी बुनियाद पे निकाह हो रहे हैं, इसी बुनियाद के ऊपर उनके हर तकाजे को तस्लीम किया जा रहा है, कबूल किया जा रहा है। वरना अगर देखा जाए, खोज के देखें, खोद के देखें तो आपको पता चलेगा कि पता नहीं कितने निकाह हैं कि वो होते भी नहीं, कानून की कसौटी पे रखे जाते, क्योंकि कुछ भी नहीं मालूम है कि ईमान क्या है, कुछ भी नहीं मालूम है कि अल्लाह की तौहीद क्या है, कुछ भी नहीं मालूम। ऐसी हजारों लाखों लड़कियां हैं जो शादी के काबिल हो गई, कुछ नहीं जानती, बस फतवे की बुनियाद पर चूंकि मुसलमान हैं, मुसलमान खानदान के फर्द हैं इसलिए निकाह मुनअक़िद हो गया। लेकिन आप तहकीक की बुनियाद पर जाएंगे तो क्या है लोगों के पास? ईमान के बारे में कोई मारफत ही नहीं कि हमारा ईमान क्या है, हमारा दीन क्या है, पता ही नहीं। अगर हम इसी तरह गाफिल रहे तो कैसे पता चलेगा? इसके लिए सबसे आसान सूरत, और मैं आमतौर से हर जगह अर्ज करता हूं कि हम मौलवियों और खादिमाने दीन के वास्ते मुमकिन सूरत और भी हो सकती है, चुनाचे
नई कौमी तालीमी पॉलिसी को मलहूज रखकर बिल्कुल शुरू शुरू दिनों में, यानी दो साल पहले के रमजान में जब बिल्कुल सख्त लॉकडाउन चल रहा था, तो बहुत से बाबसीरत उलमाए किराम ने, चूंकि उसी वक्त में ये पॉलिसी मंजरे आम पर आई थी, तो उसके ऊपर कलाम किया, उसकी तहकीक की, रिसर्च किया, उसके मजर्रात और मफादात के ऊपर गुफ्तगू की, और उसके मजर्रात से मिल्लत को बचाने की बीसियों तदबीरें लोगों ने सामने लाई। हमारे उलमा भी हैं उसमें शरीक, और कुछ दर्दमंद बाशऊर फिक्रमंद मुसलमान भी हैं कि सब ये करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। तो 10-12 तो मेरे इल्म में भी हैं जो लोगों ने तजवीजें रखी तहफ़्फ़ुज़ ईमान के वास्ते क्या करना चाहिए। तो उन 10-12 में से अगर हमारा तबका कोई काम आसानी से कर सकता है तो वो है मकातिब का क़याम। अब हम लोग बाकी के 11 नहीं कर सकते, हमारे पास उसके लिए पैसा चाहिए, उसके लिए असरी सलाहियतें चाहिए, उसके लिए दूसरी बहुत सी चीजों की जरूरत है, हमारे पास है नहीं, हम कर नहीं सकते। हम उन सब में जो एक तजवीज है वही सबसे मौसिर है, वही सबसे आसान है, वही पॉसिबल है, मुमकिन है, और वही हम लोगों के बस में है, और वो है मकातिब, दीनी मकातिब का क़याम। अब इसके लिए आप कोई सी शक्ल इख्तियार करो। मैं तो कहता हूं कि जब कोई हंगामी सूरत हाल होती है तो शक्लों पर गुफ्तगू करने में टाइम खराब करने का टाइम भी नहीं होता है कि क्या मुनासिब होगा, कौन सा निसाब मुनासिब होगा, कौन सी तहरीक और तंजीम से जुड़ना बेहतर होगा, क्या करना अच्छा होगा, इसमें टाइम लगाने का भी टाइम नहीं है। अब सूरत हाल ही है, अब तो यह है कि हर आलिम दीन को अल्लाह की दी हुई सलाहियत और ताकत से जिस कदर मुमकिन है उतने बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दिया, और जैसे मुमकिन है वैसे पढ़ाना शुरू कर दिया। कुछ दिन पहले तक एक उन्वान चला था कि मुनज्जम मकातिब, तो मैं तो अपने बड़ों के सामने भी और छोटों के सामने भी बार बार ये बता दिया कि भाई अब वो मुनज्जम मकातिब को भी साइड में रखो, मुअस्सिर मकातिब का क़याम शुरू करो। बस अब मुनज्जम में पैसा है, इंतजाम है, खर्चा है, डेस्क है, ये है वो है, यार साहब आने वाले 2023 से ही मुमकिन है कि आपके बच्चे शिर्क के मुंह में डाल दिए जाएंगे। अब आपको ये सारी चीजें सोचते बैठने और इंतजाम करते बैठने का मौका नहीं है, आप हंगामी सूरत हाल में है इस वक्त, तो अपनी हर तरजीह को अलहदा कर दें, इसी की तरजीह हो जाए कि हम मकातिब की तरफ ध्यान दे दें, हम इस बात को यकीनी बनाएं कि हम जिस मोहल्ले में रहते हैं, जिस मस्जिद में इमामत करते हैं, घर का मोहल्ला या मस्जिद का मोहल्ला किसी को टारगेट कर लो, आप अपने मोहल्ले की कोई गली और किसी गली का कोई घर और किसी घर का कोई बच्चा ऐसा ना हो जो मकतब में आ सकता हो और ना आ रहा, इसको यकीनी बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ता है। अगर आपको दो वक्त का खाना छोड़ना पड़ता है तो भी छोड़िए, एक ही वक्त खाइए, सद रमक के लिए अपनी फिक्र कर लीजिए, बाकी उम्मत के ईमान की फिक्र कर लीजिए। ये बच्चे कल हो सकता है हर घर से वसीम रिजवी तैयार हो जाए, हर घर से तैयार हो जाए, ये हो सकता है, क्योंकि हुकूमत ने जो मंसूबे बनाए हैं वो ऐसे ही बनाए हैं। आप आए दिन देख रहे हैं, अदालतों के फैसले देख रहे हैं, सुन रहे हैं, अकलें हैरान हैं कि क्या इसको फैसला कहा जाता है। अदालत में इंसाफ के बजाय आर्डिनेंस अहकाम जारी हो रहे, बस मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, उसके लिए किसी कानून की पासदारी की जरूरत नहीं। मैं जो कह रहा हूं वो फैसला है, मैं जो कह रहा हूं वो अदल है, इंसाफ है। ये सूरत हाल है इस वक्त, नीचे से लेकर ऊपर तक सुप्रीम कोर्ट तक, अदालत उज़्मा तक भी यही सब हो रहा है। तो ये तो एक मंसूबा बनाया गया आज कल दो दिन पांच दिन में नहीं बना, 2014 से नहीं बना, ये मंसूबा बनाया गया है 90 बरस की पूरी मियाद के अंदर, 9 दहाइयां जिन्होंने मेहनत की है,
तदब्बुर के साथ, तफक्कुर के साथ, तवाज़ो के साथ कोई शोहरत आरएसएस ने पसंद नहीं की, कोई सरमायादाराना जिंदगी उन्होंने पसंद नहीं की, कोई ओहदा उन्होंने पसंद नहीं किया, हुकूमत में शिराकत उन्होंने पसंद नहीं की। 90 बरस तक उनकी एक ही तरजीह रही कि इस मुल्क को राम राज्य या हिंदू राष्ट्र कैसे बनाया जा सकता है, एक ही उनकी फिक्र रही। और इस फिक्र के मंजरे आम पर लाने से पहले उन्होंने अफरादे कार तैयार कर दिया। अब खुद उनका कहना है कि किसी ओहदे पर जरूरत हो, एक आदमी की जरूरत हो, 10 लायक अफराद उनके पास मौजूद है किसी भी ओहदे के लिए। जज बनाना हो, एक सीट खाली हुई, 100 जजेस उनके पास उनकी जहनियत और उनकी फिक्र के हामिल तैयार बैठे हुए हैं, किसी को भी बिठा सकते हैं। कलेक्टर बनाना हो, कमिश्नर बनाना हो, आईएएस आईपीएस लाखों की तादाद में रिजालेकार उनके पास रेडी है, मौजूद है। और उन्होंने उनको सेट करना शुरू कर दिया, शुरू नहीं कर दिया, खत्म कर दिया। अब आप उसका मुकाबला करने के लिए बैठ के अभी तक तो अपने यहां मशवरे भी नहीं शुरू हुए कि क्या मुकाबला करना है। जिससे पूछो हर आलिम मिलता है और मिलके ये कहता है कि मौलाना सारे अकाबिर खामोश है, हम लोग क्या करना है, हम लोग क्या करें। एक एक खबर से जी जल रहा है, एक एक बात से दिल दुख रहा है। हमको हमारा फ्यूचर कल लातूर में था तो 2-3 बड़े संजीदा फिक्रमंद नौजवान उलमा ने मुझसे यही बात कही है, अकेले में मुलाकात करके, कि मौलाना करना क्या है हम लोगों को, हमको कुछ नहीं समझ में आ रहा, हर चीज से मायूसी हो रही है, हर चीज से तकलीफ हो रही है, तो हमें करना क्या चाहिए। तो क्यों कि सब बड़े, हमारे बड़े क्या कर रहे हैं, हमारे बड़ों की इन हालात में रहनुमाई क्या है। एक ही रहनुमाई सबकी जुबान पे है कि मकातिब का क्याम करो और एक नस्ल को मुर्तद होने से बचा। मैंने बाज बड़े जिम्मेदार हजरात से बात की शुमाली हिंदुस्तान में कि साहब पहले हुकूमतों से मुलाकातें की जाती थी, हमारी तशवीशों को सामने रखा जाता था, एक जमहूरिया है, एक कानून है जो सारे शहरियों के लिए यकसा है, हम उसके हवाले से बात करते थे। अब क्यों नहीं करते नई कौमी तालीमी पॉलिसी के सिलसिले में। दारुल्लूम देवबंद के मेहमान खाने में मैंने बड़ी जिम्मेदार शख्सियत से सवाल किया तो उन्होंने जवाब यह दिया, कोई फायदा नहीं है मिलने का और नुमाइंदगी करने का, कोई फायदा नहीं है। तो भाई जब उन हजरात ने तय कर लिया कि मिलना बेकार है, वो अपने ही रास्ते पे चलने वाले हैं, उनको उनके रास्ते से हटा नहीं सकते, हम सीधे रास्ते पे ला नहीं सकते। जब हमारे वो कायदीन जिनके भरोसे पर हम अपने आप को बेफिक्र रखते थे वो कह रहे हैं कोई फायदा नहीं है, तो जब कोई फायदा नहीं है तो वो मिलने वाले नहीं है, हम मिल नहीं सकते हैं। अब हुकूमत अपना काम करती जा रही है, वो अपने डगर से हटने को तैयार नहीं है, वो अपनी फिक्र छोड़ने को तैयार नहीं है, वो हिंदुस्तान को जमहूरिया मानने को तैयार नहीं है, वो हिंदुस्तान की तमाम अकवाम को एक नजर से देखने के लिए तैयार नहीं है। वो तो अपना एक काम है, अपना एक मंसूबा है, मंशूर है, उसको कैसे नाफिस किया जाए। मुल्क का सरमाया इसी काम के लिए लग रहा है, मुल्क के अफराद इसी काम में इस्तेमाल हो रहे हैं, मुल्क की सलाहियतें इसी में सर्फ हो रही हैं, हुक्मरान इसी में मशगूल हैं, मशीनरी इसी में लगी हुई है, सब एक ही मकसद में कि वो हमारा मंशूर हम कैसे नाफिस कर सकते हैं, और कुछ भी नहीं। जिधर देखो यही हो रहा है पूरे मुल्क के अंदर। लेकिन क्या हम 80 लाख बच्चों की बर्बादी का तमाशा देखना चाहते हैं? हमारे पास कितने 8 करोड़ बच्चे, कितने 20 करोड़ है, 20 करोड़ मुसलमान तो मानते ही है सब, हुकूमत भी कहती है। अगर हम 20 करोड़ भी हैं मुल्क में तो कहते हैं कि हर कौम के 40% अफराद बच्चे होते हैं,
तो 8 करोड़ बच्चे हैं मुस्लिम बच्चे मुल्क में, 8 करोड़ मुस्लिम बच्चों पर ये नंगी तलवार लटकी है, लटकाई गई है कि जब नई कौमी तालीमी पॉलिसी नाफिज होगी, जब भी होगी, अभी तक नहीं हुई है लेकिन करने के अज़्म में पुख्ता हैं वो लोग, जब भी नाफिज होगी तब ये हमारे 8 करोड़ भी स्कूलों ही में होंगे। जब स्कूलों में हमारे बच्चे पढ़ रहे होंगे और स्कूलों का निजाम मुशरिकाना बना दिया गया होगा, तो उस मुशरिकाना माहौल में, मुशरिकाना रंग में, मुशरिकाना आवाजों में, मुशरिकाना नक्शों में और मुशरिकाना तालीम में पलने वाले बच्चे क्या तौहीद पे कायम रह सकते हैं? यह है मसला। इस मसले का यह हल कि हम हुकूमत से कहें कि मुस्लिम बच्चों को मुस्तस्ना कर दीजिए, मुमकिन नहीं है। जैसे मैंने बताया कि बड़े कह रहे हैं कि कोई फायदा ही नहीं है बात करने का, तो यह मुमकिन नहीं है। तो अब क्या करें, छोड़ दें मुर्तद होने के लिए? तो बचाना है। किसको बचाना है? आपको मुझे बचाना है। कैसे बचाएंगे? एक ही सूरत है, हमारे मजबूत मकातिब चल रहे हो, मुअस्सर मकातिब चल रहे हो और उन मकातिब में हम जैसा बन पड़े, जिससे जिस तरह बन पड़े, उन बच्चों को कुरान मजीद सही पढ़ना सिखा दें। नूरानी कायदे से सिखाओ, हसनुल कवायद से सिखाओ, बगदादी से सिखाओ, किसी से सिखाओ, उर्दू के कायदे से सिखाओ। हमें नहीं मतलब है कि आप किससे सिखाते हैं, हम ये चाहते हैं आपके गली का हर बच्चा हर बच्ची को कुरान पढ़ना आता हो। कैसे पढ़ाना है आप जानो, उसके लिए कोई तंजीम हो जाती है मुनज्जम तरीके पे काम, बहुत अच्छा है, जुड़ के कर लो तो और अच्छा। लेकिन जुड़ना काम के महदूद होने का सबब बन रहा है, काम की लामहदूद जरूरत है इस वक्त में, काम को महदूद करने का कोई टाइम नहीं है कि सब ऐसा हो ऐसा हो ऐसा हो। हाँ, एक शर्त, बच्चों का अकीदा तौहीद के मुताबिक संवर रहा हो। नंबर 2, इश्क मुस्तफा उनके दिलों में बस रहा हो। नंबर 3, उनको शरई जरूरी अहकाम से वाकिफियत हो रही हो। और नंबर 4, अल्लाह की किताब सही पढ़ना आ रहा हो। सही भी वो नहीं जो बड़े बड़े कारियों के नजदीक सही हो, सही वो जो फर्ज दर्जे का है। ये पहला मरहला है, शौक होगा आगे चल के वो और भी आगे बढ़ेंगे। पहला मरहला, हजरत थानवी रहमतुल्लाह अलैह जमालुल कुरान में फरमाते हैं तजवीद के अपने रिसाले में कि कुरान मजीद को इस कदर सही पढ़ना जिससे नमाज सही हो जाए। फर्जे आयन है, जैसे 5 वक्त की नमाज फर्जे आयन है, इतना कुरान को दुरुस्त करना फर्जे आयन है। अब आप बच्चों को लेके बैठे और उन बच्चों को कुरान मजीद फर्ज दर्जे में तजवीद के साथ पढ़ाने में कामयाबी हासिल कर लें, ये भी बड़ी कामयाबी है। मैंने आपको 4 समझिए सब्जेक्ट बता दिए। एक ये कि तौहीद का अकीदा रासिख हो जाए उन बच्चों में, ये किसी किताब से नहीं होगा, ये जहन साजी और मुजाकिरे से होगा। आप एक दिन हफ्ते का इस काम के लिए मुख्तस कर लें कि उस दिन सबक नहीं होगा, उस दिन हम अपने सब बच्चों को अतराफ लेके बैठेंगे जैसे आप लेके बैठे हुए हैं, और इन बच्चों को लेके बैठ के बच्चों की जबान में बच्चों की फहम के मुताबिक कससुल कुरान, कससुल अंबिया सुनाएं। वो वाइजाना ना हो, वो मुकर्रिराना ना हो, उसमें हम अपनी खिताबत की जौहर को दिखाने के लिए ना बैठे हों, हम सिर्फ इन बच्चों को मुसलमान बनाने के लिए बैठे, इन बच्चों के जहन में अकीदे तौहीद को रासिख करने के लिए बैठे। अब कैसे कर सकते हैं? जैसे बच्चों को ईसाई बनाते हैं, मिशनरी के लोग अपने अपने स्कूलों में बच्चों का जहन ईसाई बनाते हैं, वो कैसे बनाते हैं? एक किताब नहीं पढ़ाई उन लोगों ने ईसाई मजहब की अपने स्कूलों में, मुस्लिम बच्चों को, हिंदू बच्चों को, किसी को नहीं पढ़ाई, लेकिन सबके जहन ईसाई बनाए।
इस तौर पर कि उन्होंने माहौल ऐसा दे दिया। आप मकतब में ऐसा माहौल दीजिए कि हमारे आने वाले बच्चे बच्चियों को जिधर देखो जो सुनो वो तौहीद से मुतल्लक हो, और उसमें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत की बातें हों, उनकी शान महबूबियत के मुजाकिरे हों कि क्यों वो मोहब्बत के मकाम पर हैं, इसकी बातें हों, इसके वाकयात हों, इतने सुनाएं कि छोटे छोटे दिल हुजूर अलैहिस्सलाम को देखने के लिए तड़पने लगे, हुजूर अलैहिस्सलाम जैसा बनने के लिए बेचैनी महसूस करने लगे। वो अपनी माँ से पूछे, अपने बाप से पूछे कि अब्बू मुझे मेरे नबी कहाँ मिलेंगे, मैं उनको कैसे देखूं, और मैं उनको देखना चाहता हूं, मैं उनको मिलना चाहती हूं। एक एक बच्चे के दिल में इतना इश्क पैदा कर दीजिए। ये नहीं पैदा करेंगे तो वो जो ला रहे हैं निजाम कौमी तालीमी पॉलिसी के नाम से, इस निजाम में वो मोहब्बत पैदा करने वाले हैं अपने माबूदाने बातिला की। नक्शे बनवाए जाएंगे किताबों में मूर्तियों के, असनाम के, जिनको हम देखना भी तौहीद के लिए मुजिर समझते हैं, जिसका सुनना भी तौहीद के लिए मुजिर समझते हैं। आपके बच्चे कलम कागज लेकर के ड्राइंग करेंगे और बनेंगे, ये गणेश की मूर्ति है, ये हनुमान की शक्ल है, ये है ये है, बनाना पड़ेगा, इसलिए कि वो सब्जेक्ट में वो सिलेबस में लाइव हो रहे हैं और उसको पूरे मुल्क में नाफिज कर रहे हैं। हर स्टेट स्टेट लैंग्वेज को शामिल कर सकता है, बाकी उसके उसके रंग वो नहीं बदल सकता, उसके निजाम को नहीं बदल सकता, कोई कोई रियासत नहीं बदल सकती, हर रियासत रियासती जुबान को शामिल कर सकती है। और वो सिर्फ हिंदुआना सकाफत को सकाफत के नाम से उसमें शामिल कर रहे हैं। उर्दू जुबान में भी कौमी तालीमी पॉलिसी 2023-2020-21 के नाम से कौमी तालीमी पॉलिसी उर्दू जुबान में भी तर्जमा हो चुकी है, कोई भी पढ़ लो, आप उलमा सब पढ़ लो। मैंने गुज़िश्ता महीने के जनवरी के अशरफुल जराइद में उसके वो इक्तिबासात जिसका ताल्लुक हम मुसलमानों को नुकसान पहुंचने से है, उतने उसमें से अलग मुंतखब करके इसके अंदर दारुल देवबंद में राबता मदारिस इस्लामिया की मीटिंग थी, और उस मीटिंग में मुझे वो पेश करना था, हुक्म मिला था हजरत मोहतमीम साहब दामत बरकातुहुम से, तो मैंने उसका पूरा मुताला करके उसको, आपके लिए आसान हो गया, आप पूरे मुताला से मत करिए, सबकी कोई जरूरत भी नहीं है, हमको बहुत सी अच्छी चीजें हैं उस तालीमी पॉलिसी में, ऐसा नहीं कि सब खराब है, बहुत सी अच्छी चीजें हैं। 90% पॉलिसी इस दौर की तालीमी पॉलिसी के बनाने वालों की नजर में और मुल्क के माहिरीन तालीम एजुकेशनलिस्ट हजरात के नजदीक ये जो नई तालीमी पॉलिसी आई है ये आलमी लेवल की है, इंटरनेशनल लेवल की तालीमी पॉलिसी है। इसमें जो सिफारिशात हैं उन सिफारिशात से कहा जा रहा है कि मुल्क में तालीम आसान हो जाएगी और मुल्क के हर शहरी को पढ़ना मुमकिन हो जाएगा। तो सबको सबकी जबान पे उसकी तारीफ है। आप किसी एजुकेशनलिस्ट से बात करेंगे वो बोलेंगे आप लोगों को क्या है, आप लोग तो हर चीज की मुखालफत करते हैं, इसमें ये अच्छा है, ये अच्छा है, इतना अच्छा है, इतना अच्छा है, वो लोग नहीं मानने को तैयार है कि कोई खराबी है उसमें। सिर्फ मसला है इस मुल्क में इस पॉलिसी से तो आपको है और किसी को नहीं है। सब लोग अच्छी पढ़ाई चाहते हैं, अच्छी पढ़ाई के लिए अपना कल्चर अपना दीन सब बेचना पड़े तो बेचने को तैयार है, लेकिन हम एक कौम ऐसी हैं जो सिर्फ अच्छी पढ़ाई ही नहीं चाहते बल्कि उसके साथ साथ अपने दीन ईमान का तहफ्फुज भी चाहते हैं। और हमारे भी तालीम याफ्ता तबका एक बहुत बड़ा पढ़ा लिखा तबका वो है जिनके आर्टिकल मजामीन बयानात ये आ रहे हैं कि भाई ये उलमा को हर चीज की मुखालफत ही सूझती है, इनकी फिक्र मत करो, जो भी हुकूमत कर रही है वो अच्छा कर रही है, भला कर रही है। हमारी कौम के भी ऐसे लोग हैं जिनके जहन पहले बदले जा चुके हैं,
जिनकी फिक्रें अब इस्लामी नहीं रही, इसलिए उनको तौहीद के मुतासिर होने का कोई गम नहीं है। वो कहते हैं इसमें क्या हरज है, हुकूमत कह रही कल्चरली भारती बन जाओ, और कोई मुतालबा नहीं है आपसे, कल्चरली भारती बन जाओ, सकाफत में भारती बन जाओ, और बाकी अपना अकीदा तो तुम्हारे दिल में रख लो, दिखना नहीं। अब यही तो है ना जो पर्दे पर मसला उठाया गया, ऐसा थोड़ी है कि अनजाने में कुछ बच्चों ने जाके ऐसी शरारत कर दी हो, ये तो पूरा मंसूबा है, अदालत में पहुंचाना भी मंसूबा है, अदालत से फैसला ना काबिल यकीन फैसला करा के पूरी दुनिया के सामने इस फैसले को लाना भी वजूबे से कब नहीं है, मगर मंसूबे के तहत। तीन सवाल थे, जज ने तीन के जो जवाब दिए एक भी माकूल जवाब नहीं है किसी एतबार से, सिर्फ जिद और हठधर्मी का जवाब है। कोई भी आम आदमी भी सुन के कहेगा साहब ये तो बिल्कुल हठधर्मी का जवाब है। और किसी चीज का मजहब का हिस्सा होना ना होना उस मजहब के स्कॉलर्स बताएंगे या दूसरे मजहब का जज बताएगा, मगर साहब आप कह रहे हैं कि पर्दे का हिजाब का इस्लाम से कोई खास ताल्लुक नहीं, जरूरी ताल्लुक नहीं। आप कह रहे हैं, आपने किसी आलिम से बात की, आपने किसी मुस्लिम स्कॉलर से गुफ्तगू की, किससे पूछ के आपने कहा है, तो कह रहे हैं आप इससे बढ़कर धांधली खुली ना इंसाफी क्या हो सकती है। लेकिन अब हमको इससे मफर नहीं है, यही होता रहेगा, ये मान के चलना है कि यही होता रहेगा। आपको आपका दीन अपने रिस्क पर बचाना है, आपको आपका अकीदा अपने आप की हिम्मत पर बचाना है, अपनी मेहनतों से अपनी कौम में बचा लेना है। किसी को आपके दीन से हमदर्दी नहीं है, किसी को आपके अकीदे से हमदर्दी नहीं है। कानून छपा हुआ है लेकिन छपे हुए में हमारी मजहबी सकाफती आजादी छुपी हुई है, मंजर पे तो कहीं भी आने नहीं दिया जा रहा है उसको, अब कहीं भी उस इस्तेदलाल को कबूल नहीं किया जा रहा। जिन वकला ने आर्गुमेंट किया उन्होंने इसी के हवाले से किया, लेकिन जज ने कह दिया कि कोई टकराव नहीं हो रहा है, मजहबी आजादी के कोई टकराव नहीं हो रहा इस मसले में, खत्म। आप कह दें मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ, इस पे चल रही है अदालत बस। भाई आप कह रहे हैं कि कोई टकराव नहीं हो रहा, हर कानून दा हर लॉयर कह रहा है कि हो रहा है, लेकिन आप कह रहे हैं नहीं हो रहा है, मानना पड़ेगा, नहीं तो आप अदालत की तौहीन के मुलजिम करार पाए, तौहीन अदालत का मुकदमा हो जाएगा आपके ऊपर अगर आप नहीं मानेंगे। माने तो आपके दीन के खिलाफ, आपके ईमान के खिलाफ, आपकी तौहीद के खिलाफ, क्या करें, वो ये मुश्किल ना वो ये मुश्किल। अब एक रास्ता है, अपना दीन अपने आप महफूज करो, किसी से तवक्को मत रखो, किसी से उम्मीद न रखो, ना हुक्मरान मदद करेंगे ना अपोजिशन मदद करेगी। कभी कभी अपोजिशन बयानबाजी करती रहती है, कोई हमदर्दी मुसलमानों से उनको नहीं है, उनको अपना वजूद जिंदा रखना है, कुछ मुखालफतें करते रहने से वो जिंदा है, उनका वजूद है, वो अपने वजूद के लिए बोल रहे हैं, मुसलमानों के लिए कोई हमदर्दी नहीं। तो ना अपोजिशन से कोई हमदर्दी, ना कोई सियासी तहरीक, ना आपके अंदर कोई ऐसी सियासी ताकत जिस पर भरोसा किया जा सके, कुछ भी नहीं है। अब बस अल्लाह है और हम हैं, हमारा दीन है, हमें अपने अल्लाह के भरोसे अपने दीन के तहफ्फुज़ की जिम्मेदारी पूरी करनी है। और ये जिम्मेदारी जब ही पूरी हो सकती है जब आप रिवायती दीनी खिदमात को तर्क करके हंगामी तौर पर हालात के तकाजे के मुताबिक दीनी खिदमात को अंजाम दें। हर काम जरूरी नहीं है कि हर दौर में मुफीद और मुअस्सिर और उसी तरह पावरफुल हो जिस तरह 100 बरस पहले था, हर काम हर दौर में जरूरी नहीं है। कयामत तक के लिए अगर कोई काम मुअस्सिर होगा मुसलसल और मुस्तकिल तौर पर तो वो होगा जो पैगंबर ने आपको दिया हो, किताब और सुन्नत ने उसकी तायीन कर दी हो तो वो होगा। लेकिन किताब और सुन्नत ने हमें दीन दिया है और दीन के फैलाने, दीन के आम करने, दीन को घर घर पहुंचाने, दीन को जिंदगियों में दाखिल करने के लिए कोई
पर्टिकुलर और मुस्तकिल मुतायन तरीक़ेकार इस्लाम ने हमको नहीं दिया है। हाँ, हर तरीक़ेकार के आदाब इस्लामी होंगे, वो आदाब इस्लामी के बाहर हम नहीं निकल सकते, लेकिन एक तरीके की जिद भी नहीं कर सकते कि अब यही करना है हमको, इसकी जिद भी नहीं कर सकते। हुक्म बदलता, आप फिका में पढ़ चुके हैं, हालात बदलते हैं, हुक्म बदलते हैं। जब हालात बदलेंगे अहकाम बदलेंगे, हालात बदलेंगे अहकाम बदलेंगे। आज सबसे जरूरी काम अगर कोई है तो नस्लों पर मेहनत करना अब सबसे बड़ा काम। ये छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह जो बड़ी उम्र के हैं, 25 साल, 30 साल, 40 साल, 50, कम से कम मुसलमान तो हैं, कितने ही बेदीन सही मुसलमान तो हैं। ये तो जानते हैं कि अल्लाह एक है, ये तो जानते हैं कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे रसूल हैं, रहनुमा हैं, आखिरत है, मरने के बाद उठाए जाएंगे। इतनी मोटी मोटी बातें तो बड़े उम्र के सब मुसलमान जानते हैं, लेकिन हमारे बच्चे क्या होंगे? इन बच्चों का मसला है। मदरसा, तो मदरसे के अंदर हाफिज बनने के लिए बच्चा आता है जिसका हुसूल फर्ज किफाया है, आलिम बनने के लिए आता है जिसका हुसूल फर्ज किफाया है, लेकिन मकतब में बच्चा आता है अल्लाह की किताब सही पढ़ना सीखने, अपना ईमान, अपना अकीदा जानने के लिए, तो वो फर्ज ऐन इल्म है। फर्ज ऐन का मर्तबा फर्ज किफाया से यकीनन बुलंद है, कोई माने ना माने, यकीनन फर्ज ऐन का मर्तबा बुलंद फर्ज किफाया से। अब फर्ज, एक आदमी ने अभी तक जुहर की नमाज नहीं पढ़ी है और वक्त जा रहा है, जनाजे की नमाज है, तो जनाजे की नमाज पढ़ेगा कि फर्ज अदा करेगा अपना? वह फर्ज ऐन पहले है, फर्ज किफाया का नंबर उसके बाद में, फर्ज ऐन मुकद्दम है। इतना इल्म हर मोमिन बच्चे और बच्ची को मिल जाए, ये फर्ज ऐन है। ये फर्ज ऐन के लिए हम लोगों को तवज्जो देनी पड़ेगी। आज एक ऐसी आजमाइश की घड़ी में हम हैं कि मदरसे के काम को मुख्तसर करना पड़े तो मुख्तसर करने में कोई हर्ज नहीं है, मगर मकतब के काम को महदूद नहीं किया जा सकता। मकतब का काम बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, ता आके यकीन हो जाए मेरे शहर का कोई मुस्लिम बच्चा ऐसा नहीं है, कोई मुस्लिम बच्ची ऐसी नहीं है जिसको अकीदे तौहीद, अकीदे आखिरत, अकीदे रिसालत ना मालूम हो गया हो, और जिसको कुरान पढ़ना ना आ गया हो, जिसको पाकी नापाकी की जरूरी बातें मालूम न हो गई हो। एक साल इस निसाब के लिए बहुत काफी है। एक साल में इतना इल्म हर बच्चे को दिया जा सकता है। अब जब हम मकातिब की बात करते हैं तो मकातिब के भी निसाब 5-5 साल के बने हुए हैं। सब 5 साल तक आप ये बच्चों को पढ़ाएं और 5 साल तक वो बच्चा आता भी रहे आपके मकतब में, तब जाके ये निसाब कंप्लीट होगा। अरे भाई, इतना वक्त बच्चा देने के लिए तैयार नहीं है, इतना वक्त आपके पास नहीं है। आप इस गली के मकतब में एक साल में इस गली के बच्चों से फारिग हो गए तो दूसरी गली में जाइए, वहां एक साल में उन लोगों पर मेहनत कीजिए। आपको फुर्सत नहीं, बच्चों को फुर्सत नहीं। इसलिए हमको एक मौसर तरीका कार इख्तियार करना होगा। अल्लाह ने हमारे उलमा को बड़ी अच्छी अच्छी सलाहियतें दी हैं। माशाल्लाह, कोई काम अपने हाथ में लेते हैं, अपने दिल पे लेते हैं तो अच्छा से अच्छा करके दिखा देते हैं। इसलिए हम कह रहे हैं कि अल्लाह की दी हुई सलाहियत से आप मौसर मकातिब का जाल फैलाओ जितना आपसे हो सके। अब रह गया मसला ये कि सब इतने मौलिम कहां से मिलेंगे हमको? अब जितने आप बैठे हैं तो आप कहेंगे हम लोग तो कर ही रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो अभी और कैसे करेंगे? तो मौलिम चाहिए, तो मौलिम कहां से मिलेगा? मौलिम का मसला है। तो उसका भी आसान तरीका यह है कि आप एक मकतब अपनी मस्जिद में या अपने घर पर मोहल्ले के बालिग हजरात के लिए कायम कीजिए और बालिग हजरात को पढ़ाइए। एक साल में इंशाअल्लाह बकदर जरूरत इल्म दीन उनको आ जाएगा और उन्हीं सब को मौलिमीन बनाते चले जाइए। शर्त रख दीजिए, मैं आप पर मेहनत इसलिए कर रहा हूं कि आप हमारी एक मुतालिबे को, फरमाइश को पूरा करेंगे। वो ये कि कौम के बच्चों को पढ़ाने के लिए आप मकतब में 1 घंटा देंगे।
एक घंटा मकतब को देने की शर्त पर बालिगीन को पढ़ाई। अगर वो कुछ दे देते हैं, आपकी खिदमत कर देते हैं, ले लीजिए इशराफ नफ्स के बगैर, और अगर वो नहीं देते तो भी पढ़ सकते हैं तो पढ़ा दीजिए उनको, बस अब अल्लाह से ले लेंगे भाई। अब वक्त नहीं है कि हम अपनी दुनिया की राहत को, आराम को, स्टेटस को, हैसियत को सोचे, अब कोई हैसियत नहीं। हमको दो जोड़े कपड़े में साल गुजार लेना है, गुजार लेंगे, पर अपनी कौम के ऊपर मेहनत करेंगे, इनको मुसलमानों को मुल्हिद होने से बचाएंगे, एक नस्ल को बर्बाद होने से बचाएंगे, इसके लिए हम उठाएं। अल्लाह इतनी तकलीफ में हमें नहीं रखा हुआ है और इंशाल्लाह रखेगा भी। हमारे असातिज़ा ने जो तकलीफें उठाई हैं, हम उसका 10% भी नहीं उठा रहे हैं। अल्लाह ने हमको खुशहाली दी है, आराम दिया है, राहत दी है। कितने हमारे उस्ताद, बड़ी मुश्किल से तो उनको साइकिल मुयसर हुई। अब कौन पेश इमाम साहब है जिनके पास मोटरसाइकिल नहीं है? हर पेश इमाम के पास मोटरसाइकिल है। अल्लाह ने हमें कितनी उनके मुकाबले में राहत दी है, उनके मुकाबले में हम कितना अच्छा पहनते हैं, उनके मुकाबले में हम कितना अच्छा खाते हैं। अल्लाह ताला का फजल है, हमारे कमजोर ईमान है, अल्लाह ने हमें बड़ी आजमाइश में नहीं डाला। मैं जो ये बात कहता हूं ना आप लोगों के सामने, तो वो सिर्फ इसलिए कहता हूं कि ये मान के चलो कि ऐसा भी होगा तो हम गुजरने को तैयार हैं। ये मान के चलने वाले को परेशानी नहीं आती, जो पहले से माना हुआ नहीं है और अपना एक स्टेटस बनाया हुआ है कि साहब मेरी शख्सी जिंदगी भी दुनियावी एतबार से इस मेयार की होनी चाहिए, हुई तो मेरे लिए ये अच्छा है, इसी में मेरी खुशी है। अगर हम एक तजवीज रखे हुए हैं, अगर वो तजवीज पूरी नहीं होगी तो फिर हमको सुकून नहीं मिलेगा, हम हमेशा टेंशन में रहें। इसलिए मैं कहता हूं अल्लाह देगा तो बहुत, तजवीज मत करो कि मुझे ऐसा जीना है, इसकी तजवीज मत करो, अल्लाह के सपुर्द कर दो, मांगने में कमी मत करो, दुआ मांगो, अल्लाह से तलब करो, सब करो, लेकिन तजवीज मत करो कि मुझे ऐसी ही जिंदगी चाहिए, इसकी तजवीज मत करो। बस ये कि मुझे ऐसा बंदा बनना है कि अल्लाह के नबी खुश हो जाएं कि हमने उनकी उम्मत को तबाही और बर्बादी से बचा। आप यकीन मानिए, जो सवाब उन लोगों को अल्लाह अता फरमाएगा जो सहाबा जिंदा दरगोर होने वाली बच्चियों को बचाकर जान बख्शी करते थे, जो सवाब उस पर मिलेगा वो सवाब आज आपको मकतब चलाने पर मिलेगा, इसलिए कि आपके मकतब की बरकत से ये बच्ची और ये बच्चा इल्हाद का शिकार होने से बच गया, मकतब की बरकत से बच रहे बच्चे। अब मकतब ही का नाम क्यों लिया था इकबाल ने, ये फैजाने नजर था या के मकतब की करामत थी? तो भाई या तो कोई अल्लाह वाले की करामत जाहिर हो जानी चाहिए, आप लोगों की कोई करामत जाहिर हो जानी चाहिए, या फिर मकतब की करामत जाहिर होनी चाहिए। तो अब हम लोग ऐसे तो है ही नहीं कि हमारी कोई तसर्रुफात तवज्जुहात हालात को तब्दील कर दे। अरे हमारे तो अल्लाह नमाज रोजा कबूल कर ले, बड़ी बात है। तो अब रह गया मकतब, अब मकतब का फैजान दिखाइए, मकतब का फैजान बताइए दुनिया को कि मकतब में कितनी ताकत है। जो फितना आज से 200 साल पहले मुसलमानों की इर्तिदाद के लिए बर्पा किया गया था, तो मदारिस के निजाम ने उस फितने का मुकाबला किया और लोगों को इर्तिदाद से महफूज कर लिया। अब जो फितना भारतीय कल्चर के नाम पर मिल्लत इस्लामिया के सर थोपा जाने वाला है, इसका मुकाबला मकातिब के निजाम के जरिए से हो सकता है, ये हर साहब नजर के मानना है, ये साहब इल्म का मानना है, साहब नजर का मानना है। इसलिए कि आज मेरे दोस्तों अजीजों, हम में से भी बहुत सों को तजर्बा अंदाजा होगा कि आलिम निकाह करके लाया है, इमाम साहब शादी करके लाए हैं बीवी को, लेकिन खुद उसको इतना दीन नहीं मालूम है कि हमारे बच्चों को दीनदार बना सके, उसे खुद नहीं मालूम। कितनी औरतें हम दीनदारों ने उलमा खुद्दामे दीन के घर की नमाज की तक पाबंद है,
कितने लोगों की बीवियां हैं जो हिजाब भी नहीं करना चाहती, अब बोलने पे झगड़े हैं, टंटे हैं, उन फितनों से बचने के लिए हम सब कुछ बर्दाश्त करके जहर के घूंट पी पी के उसी के साथ गुजारा कर रहे। तो अवामुन्नास की माएं उन बच्चों को कैसे ईमानदार बनाएंगी? हमारे बच्चों की मां नहीं बना सकती, अवाम के बच्चों की माएं कैसे बनाएंगी? ला महाला, हमको ही फिक्र करनी है, हमको ही मेहनत करनी है, हमको मान के चलना है। कोई बाप कोई मां अपने बच्चे को ईमान नहीं देगा, ये ईमान देना मेरी जिम्मेदारी है और मैं इनको ईमानदार बनाऊंगा, ये मान के चलना है। ये है इस वक्त इस जमाने में मकातिब की अहमियत, सबसे बड़ा मसला। मस्जिद कमेटियों के पास बेहिसाब पैसा पड़ा हुआ है, हर रमजान को मस्जिद की तज़ईन में लाखों रुपए खर्च कर रहे हैं। मस्जिद कमेटियों के पास मस्जिद के नया मॉडल बनाने के वास्ते पैसा है, लोग दे रहे हैं, मांग रहे हैं, गोलक में पैसा जमा हो रहा है, बैंकों में रखा हुआ है पैसा। इस सब के बावजूद मस्जिद कमेटियां उस पैसे को मकातिब पर खर्च करने के लिए तैयार। क्या मुतवल्ली खुद मुख्तार है, मालिक है अपनी मर्जी का, या अल्लाह तबारक व तआला शानहु की तरफ से वो अमीन है और उसे अल्लाह को अपनी अमानत का हिसाब देना है? मुतवल्ली से मेरी मुराद आम कमेटी के सदर, और अगर कोई मुतवल्ली हो वाकई, यानी उसी की जायदाद हो, उसी की मिल्कियत हो, उसी ने तामीर करा ली हो, तो वो शरई मुतवल्ली है। तो इंडियन एक्ट के तहत भी वो जो चाहे कर सकता है, और शरीयत में भी वो जो चाहे कर सकता है कि वो दरअसल वो खुद ही उसका मुतवल्ली है और मालिक व मुख्तार है, खिलाफ शरा नहीं कर सकता, बाकी निजाम अपनी मर्जी से चला ले सकता है। लेकिन जो मस्जिदें चंदे से बनती हैं, चंदे से चलती हैं, जिन मस्जिदों में अवामुन्नास का ताउन आता है, उसी से तनख्वाहें दी जाती हैं, उसी से उसका बंदोबस्त किया जाता है, उसके जो जिम्मेदार हैं वो अमीन हैं, हर खर्चे पर अल्लाह मुआखजा फरमाएगा कि ये जरूरत में खर्च हुआ या वे जरूरत खर्च हुआ, अल्लाह इसका हिसाब लेगा। तो इस वक्त मकतब से बड़ी जरूरत क्या है कि मस्जिदों के तहत मस्जिद की कमेटियां महल्ले में इतने मकतब बना दें कि महल्ले के सब बच्चे उसमें पढ़ें। और इसके लिए जैसे चंदा कर रहे हैं और चंदा कर सकते हैं, और जब उनके कारनामे सामने आएंगे और लोग देंगे। एक मस्जिद में मकातिब का यही नांदेड़ में प्रोग्राम हुआ था, तो एक बहुत बड़ी मस्जिद थी, वो सारी की सारी भरी हुई थी, बच्चों ही से भरी हुई थी सबके सब। मालूम हुआ कि बड़े पैमाने पर मकतब का काम चलता है। तो अगर ये मुअस्सर तरीके पर चल रहा है तो बहुत अच्छी बात है, काबिल कद्र है, काबिल तारीफ है, और काबिल तकलीद है कि और मस्जिदों में भी इस तरह का निजाम शुरू हो जाए। महल्ला सारा नुमाइंदगी करता हो, हर बच्चा नुमाइंदा हो उस वक्त मस्जिद के वक्त के अंदर, ऐसा निजाम बनाए। इसके लिए कमेटियों को चाहिए कि इमामों की हिम्मत बढ़ाएं, उनको काम करने के लिए कहें और सरपरस्ती करें, मौके दें, नरमी बरतें, ताकि वो लोग ये काम उम्मत का ज्यादा से ज्यादा कर सकें। इसके लिए उनकी हिम्मत अफजाई की जाए, सब मिल के करेंगे तो काम होगा। इसी तरह नज़माए मदारिस की भी जिम्मेदारी है कि वो मकातिब को कायम करें। दारुल उलूम देवबंद एक अरसे से कह रहा है कि हर मदरसा अपनी आमदनी का 10% मोहल्ले के मकतबों पर खर्च करे। कम से कम 20 साल से यह बात सामने आ रही है, अगर इन 20 सालों में अहले मदारिस अपना 10% खर्च किए होते मोहल्ले में मकातिब कायम करने के लिए, तो अब ये सूरत हाल ना होती जिस संगीन सूरत हाल को हम देखने जा रहे हैं, जो हमारी आंखों के सामने। लेकिन हमारे बड़े हमारी रहनुमाई करते रहते हैं, हम एक कान से सुन के दूसरे कान से निकालते हैं, रिवायती तरीके कार को बदलने के लिए तैयार नहीं। याद रखिए मेरे दोस्तों अजीजों, ये रिवायत परस्ती भी हमको तबाही के दहाने पर पहुंचाती है।
हम ये तो नहीं कहते कि अपने अकाबिर के रविश से हट जाओ, मगर हम ये कहते हैं कि एक चीज जो आज मौसर नहीं है, इसके मुकाबले में कोई दूसरा तरीका मौसर है, आप उसको इख्तियार करो तो करो। बच्चों की तालीम के लिए पहले के तरीके अब खत्म हो गए, अब बच्चों को मकातिब में लाना जरूरी है और सिखाना जरूरी है। ये काम इतना अहम है, इतना अहम है कि बसा औकात अगर आपको इसके लिए अपने नवाफिल, अपनी अवाबीन, अपनी तहज्जुद, अपनी इशराक, चाश छोड़नी पड़े, छोड़ दीजिए, अल्लाह के वास्ते छोड़ दीजिए। आप छोड़ करके ये कौम की खिदमत कीजिए, मकतबवादी उनको पढ़ाने के लिए बैठ जाइए। अब ना पढ़ सके कोई बात नहीं, अल्लाह उससे ज्यादा अजर आपको दे देगा, उससे ज्यादा सवाब आपको अता फरमाएगा। एक आलिम दीन हमारे पास हैं, आप लोगों ने भी नाम सुना होगा, हजरत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब दामत बरकातुहुम। बहुत से लोग वाबस्ता भी हैं, बहुत से लोग इस्तेफादा, सब जानते तो सभी। चार भाई हैं, चारों माशाल्लाह आलिम दीन है, बाफैज हैं। इनके वालिद जो थे हजरत शाह सूफी गुलाम मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह, सिलसिले कादरिया के बहुत बड़े शेख थे और माशाल्लाह उस जमाने के अगरचे के स्कूलों के पढ़े हुए थे, लेकिन उस जमाने में स्कूल में भी दीनियात इस्लामियात इतनी हो जाती थी कि इल्म दीन में वो हम आजकल के उलमा से भी फाइक होते थे और मजबूत होते थे। उन्होंने दीन की बड़ी खिदमत अंजाम दी, नौकरी तो तालीमात के महकमे में करते रहे, जहां उनका ट्रांसफर होता था सरकार ट्रांसफर कर जाते थे, मगर जहां रहते थे वहां मिल्लत की खिदमत की, वहां मुसलमानों के अकीदे दुरुस्त किए। एक हमारे इलाकों में तेलंगाना के बीमारी है, बल्कि कहना चाहिए कि पूरे दक्कन में ये बीमारी लोगों में थी, मुशरिकाना एक बुराई मुसलमानों के अंदर, के बहुत से घरों में, देहातों में, गांव में नरसू की पूजा मुसलमान करते थे। नरसू एक शैतान है, उसकी एक मूर्ति होती है, उस मूर्ति को रख के पूजा करना। अच्छे अच्छे घरानों में, खानदानों में एक छोटी सी ताक में मूर्ति रखी हुई, पर्दा पड़ा हुआ, और उसकी खुशनुदी करते रहते थे और अपने को मुवाहिद मुसलमान ही कहते रहते थे। एक रोग था, ये घरों में था। कहते हैं हजरत के एक खलीफा ने मुझे बताया कि हजरत ने अपनी जिंदगी में 30,000 से जायद मुसलमानों के घर से नरसू की मूर्ति निकालकर उन लोगों को तौबा करा के उनको तौहीद की तालीम दी, इतना काम किया। तो इस काम की उनको इतनी फिक्र थी, क्योंकि ये सराहतन शिर्क है, तो इसकी इतनी फिक्र थी कि एक साहब ने बताया कि मैं उनके साथ साथ में था, उनको पता चला था कि फुलां गांव में एक मुसलमान के घर में भी है, तो वो स्कूल छूटते ही निकलते थे और दिन भर यही काम करते रहते। बस में बैठे, बड़ी मुश्किल से वो गांव पहुंचे, थक थका गए थे, और लोगों से पूछा वो आदमी का घर कहाँ है, तो लोगों ने कहा कि हजरत असर की नमाज भी तैयार है मस्जिद में, नमाज पढ़ के चले जाएंगे। तो फरमाया हमारे नमाज पढ़ने तक वो मर जाए तो वो तो शिर्क में मरेगा, नमाज में तो अभी टाइम बाकी है, हम पढ़ सकते हैं, लेकिन उसको पहले ईमान बचाओ। तो उसके घर में गए, उसको समझाया बुझाया, वो लोग डरते हैं तो उनके डर खत्म किया और कहा मैं जिम्मेदार हूं कि आपको कोई नुकसान नहीं होगा। फिर निकाला और अपने पैरों के तले रौंदा और उसे खत्म किया और कुछ पढ़ा पढ़ाया, दम किया, सबको मुतमईन किया, फिर मस्जिद गए और साथियों को लेके जमात बना के नमाज पढ़ ली। तो कभी हंगामी सूरत हाल ऐसी होती है कि नवाफिल छोड़ने पड़ते हैं, तरजीहात बदल जाती है, अब ये चीज राजे थी, अब ये राजे हो जाती है। उलमा तो समझते हैं इस बात को। इस एतबार से मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आप लोगों को जहमत दी गई, जमा किया गया, बहुत नौजवान माशाल्लाह काम कर रहे हैं, अच्छा कर रहे हैं, लेकिन हम आपकी हिम्मत अफजाई को काफी नहीं समझते और हम ये कहते हैं कि फिक्र अफजाई हो और फिक्र बढ़े और बढ़ाए और बढ़ाए और बढ़ाए, कोई हद नहीं। काम बढ़ाना होगा, हंगामी बुनियादों पर करना होगा। हमने पढ़ा था कि फौज में ये कानून है कि अगर फौज किसी मुहिम पर जा रही है, रास्ते में कोई फौजी
अपने अमीर की नाफरमानी करे तो उसको उसी वक्त में शूट कर दिया जाना चाहिए, इसलिए जब मौका नहीं है कि उसके ऊपर मुकदमा चलाया जाए, बात की जाए, उसके जरर से बचो, उसको खत्म करो, आगे बढ़ो। अगर कोई आदमी बीमार हो जाए तो उसे किसी सायादार दरख के नीचे लिटाकर आगे निकल जाना चाहिए, जिए मरे उसको छोड़ दो, उस एक को नहीं देखा जाएगा, आगे जो हंगामी मुसीबत है उसको देखने के लिए बढ़ना है, वहां पर बढ़ना होगा। ये फौजों में आज भी कवानीन है, इसको कहीं जुल्म और नाइंसाफी नहीं कहा जाता, इसे इंसानियत के साथ हमदर्दी कहा जाता है। हमको भी चाहिए कि हम तरजीह राजह के मुताबिक काम करें और जरूरी कामों को अहमियत दें और उसकी जानिब तवज्जो दें, राहत और आराम को छोड़ दें। राहत का वक्त अब नहीं है, आराम करने को टाइम नहीं है हमारे पास। इंशाल्लाह एक साथ कर लेंगे आराम, जब अल्लाह के हुजूर में उसकी रजा के साथ चले जाएंगे, एक साथ आराम कर लेंगे। अभी आराम को टाइम नहीं है, जिंदगी की आखिरी सांस तक हमें आराम की फुर्सत नहीं। काम करो, काम काम काम, इतना आराम जो तन बदन का हक है, बस इतना आराम करो। इतना खाना पीना जो तन बदन का वाजिबी हक है, इतना करें। माँ बकी सारे औकात को इस उम्मत को इल्हाद से बचाने के लिए, इर्तिदाद से बचाने के लिए अपने आप को वक्फ कर दें। अगर हम करेंगे इंशाअल्लाह एक हुकूमत नहीं, 100 हुकूमतें मिलकर इस्लाम को मिटाना चाहेंगी, नहीं मिटा सकेंगी। हम चौकन्ना हैं तो कोई कुछ नहीं कर सकेगा। अगर उलमा में गफलत आ गई तो फिर दुनिया की कोई ताकत उम्मत को बचा नहीं सकती। आप पर डिपेंड करती है ये उम्मत, आपके ऊपर इस उम्मत के बचाव का, तरक्की का इन्हिसार है। इसलिए अपनी जिम्मेदारी को महसूस करूं। मैं हूं जो एक आवाज सिद्दीक अकबर की जुबान से निकली, आज हर मोमिन हर आलिम की जुबान पर वही होना चाहिए। मैं हूं और मेरे होते हुए दीन में कमी ये नहीं हो सकता। मेरे जीते जी अल्लाह के दीन में कमी नहीं आएगी, मेरे जीते जी लोग मुर्तद नहीं होंगे, ये हमें यकीन करना होगा। पढ़ाते थे कानपुर के मदरसे में हजरत कारी सिद्दीक अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह, आप सब जानते हैं कितने बड़े अल्लाह वाले माजी करीब में गुजरे हैं। एक मदरसे में पढ़ाते थे, बड़ी किताबें पढ़ाते थे, सलाहियत बहुत थी। जो शुरुआत उन्होंने लिखी है उससे अंदाजा कर लीजिए, उन्होंने दौरे तक किताबें पढ़ाई हैं बांदा में, अब कैसे पढ़ाई है सब जानते हैं। अभी सफर से आए, खाना भी नहीं खाया, क्लास में आके बैठे सबक पढ़ा दिया, दूसरी किताब, तीसरी किताब, और फिर चले गए सफर में, फिर सफर से आए, फिर पढ़ाने बैठ गए। अल्लाह पाक ने कितनी उनको सलाहियत, इस्तेहजार और इल्म की फौकियत अता फरमाई, दारुल देवबंद के शेखुल हदीस बन सकते थे हजरत। लेकिन हजरत को कानपुर में यह खबर पहुंची कि हथौड़ा का एक शख्स मुर्तद हो गया है, एक मुसलमान मुर्तद हो गया है, ये खबर पहुंची। उसी दिन इस्तीफा लिख के दे दिया कि मुझे मेरे गांव में अगर कोई ईमान से महरूम होता है तो मैं इतने बड़े मदरसे में पढ़ाने के लिए क्या हक रखता हूं और क्या जवाब दूंगा अल्लाह रसूल को, लिहाजा इस्तीफा पेश कर दिया। उसी दिन निकल के चले गए और उस गांव में जाकर मदरसे की बिना रखी, और सिर्फ वो मदरसा नहीं चलाते थे, मदरसा तो एक मरकज सेंटर के तौर पर उन्होंने बना दिया था। कोई गांव अतराफ व अकनाफ का ऐसा नहीं है जिसके लिए चाहे सड़क हो या ना हो, खेतों की पगडंडियों में से जाना पड़ता हो, मेंढों में से चल के जाना पड़ता हो, तो भी हर गांव पहुंचते थे और एक मुसलमान है तो उस मुसलमान को समझाते थे, दीन सिखाते थे, ईमान सिखाते थे, वहीं उसको सबक पढ़ा के आ जाते थे, कलमा दुरुस्त कर दिया, नमाज सिखा दी और उसके बाद वापस आ गए। सारी जवानी ढली है गांव गांव की मटर गश्त करने में, गांव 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 जाकर के लोगों को ईमान सिखा के आना, ईमान की अहमियत बताना एक एक गांव में, और इधर मदरसा भी कायम किया ताकि जो जो पढ़ने के लिए तैयार हो गए उनको लाओ और इल्मे दीन से आरास्ता करो, जो लाओ और इल्मे दीन से आरास्ता। मौलाना अहमद उबैदुर्रहमान साहब ने वहां पढ़ा है तो वो एक मरतबे बता रहे थे कि एक तालिब इल्म हैदराबाद के एक किसी गरीब गाउंटी तालिब इल्म से उनका झगड़ा हो गया। उस गरीब ने उन पर ज्यादती की और सरासर उसी की गलती थी, उसी की ज्यादती थी। ये मुकदमा हजरत के पास पहुंचा
हजरत कारी सिद्दीक अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह के पास। तो हजरत कारी सिद्दीक अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उस हैदराबाद के अमीर घराने के अच्छे तालिब इल्म को उसको बुलाकर फरमाया कि देखो भाई, ये मदरसा मैंने आप लोगों के लिए नहीं कायम किया है, ये मदरसा मैंने मेरे अतराफ व अकनाफ के देहातियों के लिए, गांव वालों के लिए, हल जोतने वालों के बच्चों के लिए कायम किया है। मैं इनके ईमान की हिफाजत के लिए ये मदरसा चला रहा हूं। आप लोगों को यहां मैं दाखिला दे देता हूं, इनके साथ रह सके, पढ़ सके तो पढ़िए, नहीं तो बड़े बड़े मदारिस बहुत हैं, कहीं भी जाके पढ़ लीजिए। ये फिक्र थी देहातियों की, खेत हल जोतने वालों की, मजदूरों के बच्चों की कि साहब मेरे नजदीक ये बच्चे, मैं इनके लिए मदरसा चला रहा हूं, मैं इनके लिए इतनी कुर्बानियां दे रहा हूं कि इनका दीन बच जाए, इनका ईमान बच जाए, इसके लिए मैं ये कर रहा हूं। तो हजरत कारी साहब गए और उस पूरे इलाके पर छा गए। उस वक्त में पुराने लोग जानते हैं कि रास्ता भी नहीं था, बीच में नदी थी, नदी में उतर के पानी में से ही जाना पड़ता था। बाद में ब्रिज बना और बाद में रास्ते बने, बाद में ट्रेनें चली उस तरफ से, बाद में सहूलतें अब जाके हुई, लेकिन 50 बरस तक कोई सहूलत नहीं। हजरत ने खुद एक दफे फरमाया हजरत महीउस्सुन्ना रहमतुल्लाह अलैह से कि मेरा जी ये चाहता है कि मैं आपको अपने मदरसे में दावत दूं, सारे लोग बुलाते हैं, हर जगह आप जानते हैं जाते हैं, मेरी भी आरजू है और मेरी आरजू 50 साल से है कि आप मेरे मदरसे में आए, लेकिन मैं इसलिए नहीं बुलाता कि मेरे गांव तक आने का रास्ता ऐसा नहीं है कि आप जैसे हजरात तशरीफ ला सकें। मगर वो तो घूमते रहते थे, वो तो फिरते रहते थे, ट्रक में बैठ के जाते थे, बस में नहीं जाते थे ताकि पैसे कम खर्च हो। ट्रक में भी अगर कोई देख लेता, हर कोई पहचानता था, बाजू में कोई बैठा हुआ है तो वो उस आदमी से कहता था कि तू पीछे चले जाओ, मौली साहब बैठेंगे। अगर देख लेते हजरत के उसको उतार रहा है, हरगिज नहीं मानते थे, खुद ही जाके पीछे बैठते थे कि जिसका हक है, जो पहले आ गया वो सामने बैठे, मैं जाके पीछे ही बैठूंगा। खाते क्या थे, तो जिस मस्जिद में रात को क़ियाम फरमाते थे 100 ग्राम चावल खरीद के उस मस्जिद के मौज़िन को या इमाम को देते थे कि ये चावल उबाल के दे दो मुझे, बस इतनी खिदमत लेते थे। अगर वो उसके साथ सालन भी लाता तो उसका सालन नहीं खाते थे, वही चावल खाते थे बस। लोगों ने उनको सड़क के किनारे फुटपाथ पर रेती के कंकर के ढेर पर या सर के नीचे पत्थर रख के सोया हुआ भी देखा है। क्या क्या तकलीफें उठाई और उम्मत के लिए उठाई। आज हम अपने बड़ों का नाम लेते हैं सिर्फ फख्र करने के लिए लेते हैं, उनसे कुछ सीखना नहीं चाहते, उनसे हम मुजाहिदे सीखना नहीं चाहते, हम उनसे तकलीफें सीखना नहीं चाहते। इसलिए मेरे दोस्तों, अजीज़ो, बुजुर्गों और अजीज नौजवानों, अक्सर बच्चे हमारे नौजवान उलमा हैं, इसलिए मैं आप लोगों से तो अपना हक समझकर ये बात दर्द दिल के साथ कहता हूँ, अब आराम का वक्त उलमा के लिए नहीं। गफलत कभी हमको जेब दी होगी, ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ होगा, लेकिन अब तो लम्हों की खता सदियों तक भुगतने का वक्त आ गया है। इसलिए ये लम्हे संगीन हैं, ये लम्हे जर्रीन हैं, ये लम्हे कीमती हैं, इन लम्हों में कोई गलती ना करें, इस लम्हों में आगे पछताने से उम्मत को बचा लें। कोई हमें ना कहे कि हमारे बड़े अगर मेहनत करते होते तो आज हम मंदिर में ना होते, आज हम आश्रम में ना होते, हम किसी खानकाह में होते, हम किसी मदरसे में होते, किसी अल्लाह वाले की सोहबत में होते। कोई ना कहे, कोई हमको ना कोसे, अगर हम नहीं करेंगे काम तो हमें लोग हमारे आने वाले दिनों में हमको बद्दुआ करेंगे, हमारे बड़े काम करते होते तो हम इस नतीजे पर ना पहुँचते। इसलिए बहुत डरने की ज़रूरत है। अल्लाह से मदद मांगते हुए, अपने अंदर ईमानी क़ुव्वत पैदा करते हुए, अल्लाह के ज़ाते आली पर कामिल यकीन रखते हुए, मायूसियों को अपने करीब ना फटकने देते हुए, अपने आप को उम्मत की इस्लाह के लिए काफ़ी समझते हुए आप खड़े हों, काम करें, मेहनत करें। ख़ास तौर से आज जो बात आपसे मैंने कही, वो मकातिब की जानिब ध्यान दें, तवज्जो दें, हर हर मुस्लिम बच्चे बच्ची को तालीम देने की फिक्र करें और मौसर तरीके पर मेहनत करें, और जो मैंने आपको 4 सब्जेक्ट बताए हैं उनको जहन में मलहूज रख लें, उसके मुताबिक कोई किताब मिल जाए ठीक है, ना मिल जाए कोई हर्ज नहीं है,
पढ़ाएं। मेरा तजर्बा यह है कि इज्तमाई तालीम इनफरादी किताबी तालीम से ज़्यादा मुअस्सिर है, इसलिए इज्तमाई तालीम में ज़्यादा बच्चे पढ़ लेंगे। 20-25 बच्चे आ जाएं, एक घंटे में आप कैसे उनको सबक दे सकते हैं, कैसे उन सबको पढ़ा के फारिग कर सकते हैं। इसलिए जैसे नर्सरी के जी UKG फर्स्ट सेकंड में बच्चों को इज्तमाई तौर पर ब्लैक बोर्ड यूज़ करके पढ़ाया जाता है और अच्छे अच्छे काबिल बच्चे तैयार होते हैं, हम भी अपनी इस तालीम को इस तरह पढ़ा कर अच्छे काबिल बच्चे तैयार कर सकते हैं और निकाल सकते हैं। मेरी तरफ से कोई तरीका मुतय्यन मैंने आपको नहीं बताया, मैं सिर्फ ये कहता हूँ सोचो, गौर करो, साथियों से मशवरा करो और काम करो। काम वजूद में आना चाहिए, किस तरह आ जाए अल्लाह बेहतर जानते हैं। कुछ ना करने से करना बेहतर है कि ये जाओ कुछ लेके नामे खुदा, कुछ ना करना बड़ी खराबी है, कामयाबी कोई और शय नहीं, काम करना ही कामयाबी है। बस ये कामयाबी हमारे जिम्मे, अल्लाह ने नताइज हमारे जिम्मे नहीं किए, काम हमारे जिम्मे किया है, इसलिए काम कीजिए। अल्लाह के बंदे माशाल्लाह बड़ी मेहनतें कर रहे हैं, बाद नौजवान उलमा के काम देख के बहुत तबीयत खुश होती है और उनकी मेहनतों को देख कर दिल से दुआएं निकलती हैं। उनको दिन रात उम्मत ही का गम है और वो किसी चीज़ की फिक्र में नहीं है, किस तरह इस उम्मत की हिफाजत करें इसमें लगे हुए हैं। क्या अल्लाह दे रहा है उसी पे राजी बरजा हैं, और असल काम टारगेट हदफ कौम के बच्चे हैं, उन पर वो मेहनत कर रहे हैं। आप भी कोशिश कीजिए, अल्लाह आपको भी बरकत नसीब फरमाए और इन कामों में अल्लाह ताला हर तरह की आफियत और सलामती नसीब फरमाए। और आखिरी बात यह है कि अगर यहाँ कोई मदरसा चलाने वाले उलमा भी मौजूद हों तो उनको चाहिए कि वो जल्द अज जल्द रमदान से पहले पहले अपनी मीटिंगें कर लें, मशवरे कर लें और अपने मदरसे के जिम्मेदारों के साथ बातचीत कर लें, और जो नया तालीमी साल शुरू होगा ये तय करके शुरू करें और पहले से सिस्टम बना के शुरू करें कि नया तालीमी साल असरी तालीम के साथ शुरू किया जाएगा, ये तय करके शुरू करें। इसके लिए अगर कुछ तफसील आपको जानना हो तो मैंने अशरफुल जराइद की जनवरी और फरवरी के दोनों इदारियों में इसकी तरफ तवज्जो दिलाई है, इसकी जानिब आप तवज्जो दें और इसको खुसूसियत के साथ समझें। और अहले मदारिस अब ये ना समझें कि भाई ये मौलाना अब्दुल कवी साहब का ख्याल है, ये ना समझें। ये तो मैं अपनी बात तो अब मैं तो 15 बरस से कह रहा हूँ अपनी बात, लेकिन अब अपनी बात नहीं कह रहा हूँ, अब तो आपको मैं दारुल उलूम देवबंद का भी पैगाम सुना रहा हूँ। मैं अभी 3 मरतबा गया गुज़िश्ता 3 महीने में, दारुल उलूम देवबंद मुसलसल मीटिंग के बाद मीटिंग कर रहा है, मीटिंग के बाद मीटिंग कर रहा है, और वहाँ हज़रत मौलाना अरशद मदनी ने, हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम साहब ने सब के सामने पूरे हिंदुस्तान के राबते मदारिस के सुदूर के सामने, अराकीन आमिला के सामने, दारुल उलूम के असातिज़ा सीनियर असातिज़ा शरीक होते हैं उनके सामने साफ तौर पर यह बात कही कि हर हर दीनी मदरसे में बच्चों को 10वीं तक तालीम का बंदोबस्त दारुल उलूम चाहता है। अभी नांदेड़ के इलाके के और महाराष्ट्र के इलाके के बाज़ उलमा के हमने बड़े बड़े रकीक तबसरे पढ़े हैं सोशल मीडिया पे, अब मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि आप कहते थे कि दारुल उलूम से बगावत ना की जाए, अब दारुल उलूम कह रहा है कि 10वीं से कम तालीम मदरसे में ना हो, हर मदरसे में 10वीं की तालीम हो, ये दारुल उलूम कह रहा है। अगर आपको यकीन ना आए मौलाना मुफ्ती शौकत साहब को फ़ोन करके उनसे आप मालूम कर लें, तजवीज़ मंगवा लें आप वहाँ से। दारुल उलूम ये कह रहा है, मौलाना अरशद मदनी ने कहा, मेरे हम सब मौजूद थे पूरे हाल में, कहा मौलाना मोहतमीन साहब को खिताब करके कि मोहतमीन साहब ये मदरसे वाले ऐसे नहीं मानेंगे, आप ये जाब्ता बनाइए दारुल उलूम में कि जिसके पास 10वीं की सर्टिफिकेट नहीं है दारुल उलूम देवबंद में दाखिला नहीं मिलेगा, ये जाब्ता बनाओ, ये मदरसे वाले नहीं मानेंगे। हजरत ने यह फरमाया कि मदरसे वालों को समझ नहीं आएगी, ये नहीं मानेंगे। तो दारुल उलूम मायूस है भाई हमारी हर धर्मी से कि हम मानने को तैयार नहीं, तो क्या करेंगे, कैसे काम करेंगे, होश से काम लीजिए, जमाना बदल रहा है, हालात बदल रहे हैं, हमें अपने आप को मुअस्सिर बनाना है, अपनी मेहनतों को मुअस्सिर बनाना है, अपनी कोशिशों को मुअस्सिर बनाना है, इसकी जानिब ध्यान और तवज्जो देने की ज़रूरत है। ये भी एक
बात थी जो मैंने ये कहा था पहले जब बात हुई थी, तो मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब को बुला लीजिए, वो महाराष्ट्र के राबते मदारिस के सदर हैं, अदालुम के रुकने शूरा भी हैं, लिहाजा उनको बुला लीजिए, वो कहेंगे तो वजन पड़ेगा आपके स्टेट पर, कोई दूसरा कहेगा तो आप पर उसका कोई ख़ास वज़न नहीं पड़ेगा, आप उसको कोई ख़ास अहमियत नहीं देंगे। लेकिन बाद में ये निज़ाम बदल गया, बजाय उस उनवान पर प्रोग्राम रखने के, मकातिब के उनवान पर ये प्रोग्राम रखा गया। अब मैं तो इस वक्त में अपने पास भी कह चुका हूँ, मदरसे में भी ये बात कह चुका हूँ कि अब लोग आते हैं कहते हैं कि साहब क्या है ये मसला, हमने कहा भाई अब हम किसी को समझाने के मौकिफ में नहीं है, हम खुद करेंगे, बस जो हमसे हो सके वो हम करेंगे, हम करके बताएंगे। और बोलना तो बोलते रहो सुनते रहो, इससे आगे बढ़ने वाला नहीं कोई, बस ये खर्चे कहाँ से लाएंगे, ये कैसे करेंगे, वो कैसे करेंगे। भाई जब सरकार आपके ऊपर इसको मुसल्लत कर देगी तब क्या करेंगे आप, तब आप मदरसा बंद करेंगे, क्या करेंगे, मुसल्लत करने वाली है सरकार। और ये जो RTE में मुसलमानों को इस्तिस्ना दिलाया गया था सुप्रीम कोर्ट से, अभी ये बात पहले अंदेशे के दर्जे में थी, अब हुकूमत के जराए से सामने आ चुकी है कि हुकूमत दिल्ली हाई कोर्ट में ये पिटिशन दाखिल कर रही है कि ये इस्तिस्ना बर्खास्त कर दिया जाए, कोई भी हिंदुस्तानी को कोई इस्तिस्ना नहीं होगा, हम जो पढ़ाना चाहेंगे पढ़ना पड़ेगा 12वीं तक, और 12वीं के बाद तुम मजहब पढ़ो, दीन पढ़ो, अखलाक पढ़ो, हमको इससे मतलब नहीं, ये तो पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, ऐसा मजबूत कानून। तो अब हम कह रहे भाई देखो जब मौत आएगी तो सोचेंगे मौत का क्या करना है, अभी से सोच के क्या जरूरत है कि मौत की तैयारी पहले से करो, इसकी क्या जरूरत है, मौत आएगी तब सोचेंगे। हर नाजिम इस मौकिफ में है, आएगा जब देखा जाएगा, आएगा तब देखा जाएगा, तब कितना नुकसान हो चुका होगा, तब क्या देखेंगे हम, अभी से हम सोचें। अगर अल्लाह किसी को समझा दे और नए तालीमी साल से प्लानिंग कर ले कि हमको बच्चों को इस उम्र में लेना है और इस तरह से तालीम शुरू करना है और इस तरह इम्तिहान दिलाना है, अगर बच्चों की उम्र 14 साल से मुतजावज हो चुकी है तो ओपन के जरिए से उनको सर्टिफिकेट दिलाना है, कोचिंग सेंटर कायम करना पड़ेगा, बच्चों को थोड़ी स्टडी करानी पड़ेगी, फिर 10वीं का इम्तिहान उनको दिलाना पड़ेगा। ये तो 14 के ऊपर वालों के लिए, जो छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं, नीचे से रेगुलर सिस्टम निसाब तालीम लेकर ऐसा हम बना सकते हैं, हमारा दीनी निज़ाम भी मुतासिर ना हो और बच्चे असली तालीम भी हासिल कर लें, दोनों चीज़ों को हम जोड़ सकते हैं, ऐसा मुमकिन है। उसके लिए बहुत तजवीज़ें आई, तजवीज़ तो मैं कोई बता नहीं सकता आपको, इसलिए कि दालूम के मशवरों में भी मुख्तलिफ तजवीज़ें आ रही हैं, इसलिए मैं कोई तजवीज़ तो नहीं बताऊंगा, लेकिन ये सब ने मान लिया है कि दीनी मदारिस इसके बगैर अब बाकी नहीं रह सकेंगे, कि उनको असरी तालीम भी बच्चों को दिलाना होगा, इसके बगैर बाकी नहीं रह सकेंगे। इसलिए एक पूरे महाज पर कदगन लगने वाली है, इस्लाम की हिफाजत के किले हम बहुत बोल लिए अपने तकरीरों में, ये दीनी मदरसे, ये फौजी अड्डे हैं और इस्लाम के किले हैं और इस्लाम के सिपाही तैयार होते हैं, ये हमने माजी में बहुत कह लिया है, अब ये अड्डे बर्खास्त करने की साजिशें हो रही हैं, ये अड्डे ख़त्म करने की साजिशें हो रही है, इसलिए संभलना पड़ेगा, हिकमत अमली इख्तियार करनी पड़ेगी और अपने अड्डों को बाकी रखने की कोशिश करनी पड़ेगी। इसलिए भाई मैं तो नहीं कह सकता कि मैं अपनी बात आपको समझा सका या नहीं समझा सका, लेकिन जो मेरे दिल में दर्द था वो मैंने आपके सामने रख दिया। अल्लाह पाक अपने फजल व करम से हमें तौफीक नसीब फरमाए, हमारे जिम्मेदारान मदारिस को जिम्मेदारी का एहसास नसीब फरमाए और अपने बड़ों तक पहुँचने और बात को समझने की तौफीक नसीब फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला शानहु हमारे तमाम उलमा को, अइम्मा को, मुअज्जिनीन को मकातिब के सिलसिले में गर्म जोशाना और मुखलिसाना फिक्रें करने की तौफीक नसीब फरमाए। यही पैगाम था जो आपके सामने रखना था इस मौके पर, यही बातें मैंने कही, अल्लाह ताला कबूल फरमाए।